Hey, what is up guys? This is MISHtake and I'm back with another new video. वीडियो फिर से थोड़े दिनों के बाद आ रही है क्योंकि टाइम नहीं मिल रहा था अपलोड करने। लेट इट बी। आज हम करने वाले हैं फिर से एक पीसी बिल्ड ₹45,000 और ये पीसी बिल्ड होगा ज़्यादा एडिटिंग के ऊपर बेस रहेगा और आप इस पे मैक्स सेटिंग्स पे हर गेम 1080p पर गेम्स खेल सकते हैं, गेमिंग भी कर ले सकते हैं। एडिटिंग के वास्ते ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा ये पीसी। गेमिंग भी बहुत अच्छी कर ले सकते हैं आप आराम से। प्राइस है इस पीसी बिल्ड की ₹45,000। अब ये डिपेंड करता है आप ये पार्ट्स कहाँ से ले रहे हैं, अमेज़ॉन से ले रहे हैं या एमडी कंप्यूटर से ले रहे हैं या ऑफलाइन ले रहे हैं या कोई सेल में ले रहे हैं। मैं एमडी कंप्यूटर से आपको प्राइसिंग बोल रहा हूँ जो कि ₹45,500 है। एमडी कंप्यूटर्स के ऊपर मैं आपको पूरा चेकआउट तक बतला दूंगा। मैं ऑर्डर तो करने वाला नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास आई एम जस्ट गिविंग यू सम नॉलेज। लेट्स गेट द पीसी बिल्ड स्टार्ट। पहले स्टार्ट करते हैं प्रोसेसर से। प्रोसेसर लेने वाले में AMD Ryzen 5 2600। जी हाँ, एक नंबर प्रोसेसर है। इसके कोर्स और थ्रेड्स की बात करें 6 कोर्स 12 थ्रेड्स आते हैं इसमें। प्राइस है ₹11,500 एमडी कंप्यूटर पे। अब आप बोलेंगे कि Ryzen 5 3500 भी अच्छा है ना, तो मैं बतला दूं कि Ryzen 5 3500 एडिटिंग के वास्ते सही नहीं है, अच्छा है, मगर 2600 इसलिए अच्छा है क्योंकि इसमें 12 थ्रेड्स है और Ryzen 5 3500 में सिर्फ 6 थ्रेड्स है। आपको ज़्यादा थ्रेड्स जहाँ पर रहेंगे उससे आप मल्टीटास्किंग बहुत अच्छी कर सकते हो और रेंडरिंग बहुत अच्छी हो जाती है ज़्यादा थ्रेड्स की वजह से। आप इस पर स्ट्रीमिंग भी बहुत अच्छे कर ले सकते हैं आराम से बिना किसी चीज़ के, मतलब बिना एक्स्ट्रा पीसी के। स्ट्रीमिंग भी बहुत अच्छी हो जाती है इस पर। अब आते हैं हम नेक्स्ट अपने मदरबोर्ड पे। तो मदरबोर्ड भी सस्ता लेने वाले हैं हम। गीगाबाइट B450 मदरबोर्ड जो कि आता है, सपोर्ट करता है Ryzen 2 सीरीज़ को और 32 मेगाहर्ट्ज़ की रैम तक सपोर्ट करता है और 64 GB तक आप इसे एक्सपैंड कर ले सकते हैं, जो कि 4 स्लॉट्स आते हैं। 8 GB के 4 रैम्स लगा ले सकते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हम हमारी रैम के ऊपर। रैम लेने वाले हम 16 GB रैम। जी हाँ, 8 GB रैम नहीं, 16 GB रैम के साथ जाएंगे क्योंकि AMD के प्रोसेसर में अगर आप डुअल चैनल रैम के साथ जाएंगे तो बहुत अच्छा आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। ज़्यादातर तो हम 8 GB से जाते हैं, 4 GB के 2 स्लॉट लेते हैं, मगर ये टाइम मैं जाना वाला हूँ 45,000। हमारा बजट भी अच्छा है, दैट्स वाई प्राइजेस भी कम है अभी पीसीस के। तो DDR4 के 8 GB रैम 2400 मेगाहर्ट्ज़ के 2 लेने वाले हैं हम, जो कि डुअल चैनल हो जाएंगे। आप देखिए ऑनलाइन अगर आपको सेल में 2500 में 2 अगर 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम मिल रही है कॉर्सायर की, आप वो डेफिनेटली अब कर लीजिए अब, मगर फिल वक्त सेल में वो बहुत सेल नहीं है, बहुत ज़्यादा प्राइस है। फिल वक्त प्राइस ज़्यादा है उसकी, वी कांट गो विद दैट। दैट्स वाई डाटा की ये 2400 मेगाहर्ट्ज़ हम 8 GB रैम 2 स्लॉट ले रहे हैं जो कि 16 GB हो जाएगी। इसकी प्राइस की बात करें तो ₹2550 में एक स्लॉट मिल जाता है, जो ₹5100 2 स्लॉट के हो जाते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हम PSU के ऊपर पावर सप्लाई, जो कि लेने वाले कॉर्सायर VS450। बहुत ज़्यादा हो जाएगा इस बिल्ड के वास्ते। आपको 550 वॉट्स का ले लेने की ज़रूरत नहीं है, 450 बहुत ज़्यादा हो जाएगा, काफ़ी है। दिस इज़ 2400 में आपको मिल रहा है कॉर्सायर VS450। बहुत अच्छी डील है एमडी कंप्यूटर्स पे, या तो आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं, ऑनलाइन आपको कम करके दे देंगे, आप दुकान से दुकान जाके चेक कर लेना। अब नेक्स्ट आते हैं हम स्टोरेज के ऊपर। स्टोरेज लेने वाले हैं हम 1 TB की सीगेट बैराकूडा स्टोरेज, जो कि नॉर्मल हर वीडियो में ये ले रहे हैं हम। अगर आपके पास ज़्यादा बजट है थ्रू TB की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि अगर आप वीडियो एडिटिंग करें तो वीडियो एडिटिंग के वास्ते आपको ज़्यादा स्टोरेज होना पड़ेगा। 1 TB की स्टोरेज आ गई है। अब लेने वाले SSD, जी हाँ, M.2 SSD लेने वाले हैं हम, जो कि डाटा की ये भी ₹2600 में है। फिर वक्त प्राइस सेल में ₹2300 में भी, ₹2500 में भी मिलती है। आप देखिए कौन सी सस्ती M.2 SSD मिल रही है, आप उसके साथ जाइए। और 1 TB हार्ड डिस्क की बात करें तो वो आपको मिलती है ₹2800 में। कभी कभी सेल में सस्ती भी हो जाती है ₹2500। आप प्राइजेस देखिए कहाँ पर कम है कहाँ पर ज़्यादा है, वो करके लीजिए। अब नेक्स्ट आते हैं हम हमारे मेन थिंग पर, जिससे हम गेमिंग करेंगे। जी हाँ, अगर आप ग्राफिक्स कार्ड इंक्लूड नहीं करेंगे भी तो फिर भी आपकी वीडियो एडिटिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। ग्राफिक्स कार्ड को वीडियो एडिटिंग को सिर्फ प्रोसेसर की ज़रूरत होती है, GPU की ज़रूरत नहीं होती, फिर भी पड़ जाती है बाज़ वक्त, मतलब परफॉर्मेंस के वास्ते। मैं सिर्फ आपके नॉलेज दे रहा हूँ। वीडियो एडिटिंग के वास्ते सिर्फ प्रोसेसर भी काफ़ी है। अब ग्राफिक्स कार्ड हम करेंगे गेमिंग इस पर, जो कि याद आता है GTX 1650 सुपर। गीगाबाइट की तरफ से गैलेक्सा थोड़ा महंगा है, गीगाबाइट का सस्ता आ रहा है, ₹13,060 में मिल रहा है हमको ये
4 GB वेरिएंट, 4 GB वी का साथ है। सो गीगाबाइट 6 GB का GeForce GTX 1650 सुपर 4 GB एडिशन आप इसे ले सकते हैं 13,060 रुपये में MD कंप्यूटर्स पे। अब लास्ट आ जाते हैं हमें इसका ढांचा, सॉरी इसका केस, एरोकूल का बोल्ट RGB ATX में टावर कैबिनेट। हाँ, तो हो गया हमारा PC बिल्ड पूरा। आप इस पर 4K वीडियो एडिटिंग कर ले सकते हैं आराम से, और हर गेम मैक्स सेटिंग्स पर खेल ले सकते हैं 1080p 60 FPS के ऊपर। जी हाँ, हर एक गेम। और अगर आप स्ट्रीमिंग करना है तो स्ट्रीमिंग भी कर ले सकते हो, मगर आपको गेम की सेटिंग्स लो करने पड़ेंगे। मीडियम सेटिंग्स पे खेल ले सकते हैं, मगर ज़्यादातर स्ट्रीमर्स हर गेम लो सेटिंग पे खेलते हैं परफॉर्मेंस के वास्ते। सो आप इस पर आराम से स्ट्रीमिंग भी कर ले सकते हैं। तो टोटल प्राइस की बात करें तो 45,586 रुपीज़ MD कंप्यूटर्स पड़े हैं। और अमेज़ॉन की बात कर ले तो अमेज़ॉन पर 50,595 रुपीज़। तो अमेज़ॉन बहुत महंगा चल रहा है यहाँ पर। हालांकि एवरीथिंग इज सेम, सिर्फ थोड़ा केस थोड़ा महंगा है, 2800 रुपये में केस मिल रहा है। और जी हाँ, MD कंप्यूटर से बहुत सस्ता मिल रहा है, MD कंप्यूटर से बाई करिए। कैश ऑन डिलीवरी अभी भी आई या नहीं है मुझे पता नहीं MD कंप्यूटर से, क्योंकि मैं आज तक MD कंप्यूटर से मंगाया नहीं हूँ। देख लेना आप, 45,000 रुपीज़ आ रहे हैं MD कंप्यूटर्स पे, ऑफलाइन चेक कर लेना। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। एक न्यू अनाउंसमेंट आने में है नेक्स्ट वीडियो में। सो नेक्स्ट वीडियो का वास्ते इंतज़ार कर लेना, बहुत अच्छी अनाउंसमेंट है। आई विल सी यू माय नेक्स्ट वीडियो, पीस एंड सलाम। और एक बात कहना चाहता हूँ, अगर आप कोई चीज़ ख़रीद रहे हैं अमेज़ॉन से तो मेरे नीचे लिंक से ख़रीदिए, क्योंकि उससे चैनल को बहुत फ़ायदा होता है, सपोर्ट मिलता है। प्लीज़ बाय फ्रॉम द गिवन लिंक बिलो, उससे चैनल को सपोर्ट मिलता है। और एल्स यू कैन डोनेट मी बाय UPI ऐप्स, कौन सा भी, मैं अपनी UPI ID भी नीचे दे दूँगा, मुझे सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। सो that's it. Bye bye.